बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप ठीक ठाक होंगे और फिट फाट होंगे। तो ये मिशाल के ड्रॉर्स हैं, तो इनको मैं सेट कर रही हूँ, साफ़ कर रही हूँ। तो जो सबसे ऊपर वाला पोर्शन है तो उसको मैं फिर सेट करूँगी। ये जो नीचे वाले हैं इसमें मैंने इसकी जो स्टोरी बुक्स हैं वो रख दी। मेड वाले में जो स्कूल की बुक्स वगैरह थी वो रख ली। और जो सबसे ऊपर वाला है तो मिशाल जब सुबह स्कूल के लिए तैयार होती है, अंदर कमरे में ज़रियाब सो रहा होता है, तो बार बार आना जाना उसको मुश्किल होता है। तो मैंने उसको कहा सबसे ऊपर वाले ड्रॉर्स में आप ऐसे करो, अपनी पोनीज़ वगैरह रख दो। तो मैं फिर ऐसे करूँगी, कभी डॉलर स्टोर गई तो वहाँ से इस तरह की पार्टीशंस वाली बास्केट इसके लिए ले लूँगी, ताकि अपनी जो पोनी और हेयर पिन्स और सॉक्स और इस तरह की जो भी चीज़ें हैं, लड़कियों की तो 100 चीज़ें होती हैं, तो वो सब कुछ रख के फिर अरेंज कर ले। और जी आज लंच में मुझे जब कुछ भी समझ नहीं आता है, मैं दाल बना लेती हूँ। ये मिक्स दालें हैं, मूंग, मसूर और माश की दाल। तो मैंने इनको बॉईल करके रखा हुआ है, बस तड़का लगा दिया और बस जी दाल तैयार। और ऊपर में जो है तो कलवंजी ज़रूर डालती हूँ। तो जी बच्चों के स्कूल से आने का टाइम है, तो बच्चे फिर जैसे ही आते हैं उनको भूख लगी होती है और फिर वो जो है तो खाना मांगते हैं। तो इसलिए मैं कोशिश करती हूँ कि पहले से ही खाना तैयार करके रख दूँ। Hello friends, I'm back from school. How to see you back? What are you guys doing? So here is Zaryab. अच्छा जी, कल मेरी एक फ्रेंड है रैयान के नाम से उनका चैनल है, उससे बात हो रही थी। तो उन्होंने भी कहा कि माइक्रोवेव में कपकेक कैसे बनाते हैं, उसमें कैसे बनाते हैं। एग की जो है तो स्मेल आती है। और एक मेरी बहुत ही प्यारी सब्सक्राइबर है, मनहा ब्लॉग्स के नाम से उनका चैनल है, मनहा तो मेरी वो दोस्त भी है। कह रही थी कि माइक्रोवेव ओवन में कोई कपकेक या कुछ भी बेकिंग सिखा दें। तो फ्रेंकली स्पीकिंग मैंने जब बहुत पहले ट्राई किया था, अब मैंने यूट्यूब पे सर्च किया, एजाज़ अंसारी फूड सीक्रेट्स जो हैं, तो उनकी एक रेसिपी मुझे अच्छी लगी, तो वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। 1 कप आप लें और मैदा लें, और जो मेजरिंग स्पून्स हैं तो वो लें आप, ठीक है। ये जो है ये टेबल स्पून है, तो ये भर के 6 टेबल स्पून आपने लेने हैं मैदा। और ये चीनी है, मैं और ज़रिया पीस रहे थे इसको, 2 टेबल स्पून आपने चीनी लेनी है पिसी हुई। और 1/4 चम्मच जो है अपने बेकिंग पाउडर लेना है। ये 1/5 चम्मच है, तो इससे ज़रा ज़्यादा लेना है। और 1 चुटकी इसमें नमक डाल दें, सारे इंग्रेडिएंट्स को मिक्स कर लें। उसके बाद आपने जो वेट इंग्रेडिएंट्स हैं वो ऐड करने हैं। तो सबसे पहले कुकिंग ऑयल लें 2 टेबल स्पून, और मिल्क लें 3 टेबल स्पून, ठीक है। और कोई भी एसेंस ज़रा सा 1/4 टीस्पून इस तरह ज़रा सा डाल दें, अच्छे से मिक्स कर लें और इसको माइक्रोवेव ओवन में 1 मिनट के लिए रख दें। तो ये सारी रेसिपी मैंने ऐसे ही फॉलो की है जैसे मैंने उस वीडियो पे देखी थी। बल बदर कम खैर। तो थोड़े से इस पे मैंने स्प्रिंकल्स भी डाल दिए। तो इसको 1 मिनट बाद जब मैंने बेक किया और चेक किया तो अच्छे तरीके से पका हुआ था। तो इट मीन्स के रेसिपी बहुत अच्छी है। तो इसको ये मेरे बेटे को बहुत पसंद आया। तो उसने जब खाना स्टार्ट किया तो ऊपर से ये बहुत मॉइस्ट और अच्छा था, और अंदर से जब मैंने देखा तो बहुत ड्राई सा था। तो मुझे लगा कि मुझे जो इंग्रेडिएंट्स हैं उनको अच्छे से मिक्स करना चाहिए। तो मैंने ऐसे किया कि ब्लेंडर में उसको अच्छे से ब्लेंड कर लिया सारे इंग्रेडिएंट्स को, और फिर उसको बेक कर लिया। अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खुश होंगे, ठीक होंगे और मम्मा की तरह पिट पाठोगे। और हम ये केक बना रहे हैं, मगर अब मैं नहीं हूँ, ये बेटा। अच्छा, ये मिशाल की एब्सेंस में हमने बनाया था। तो ये जो वीडियो से मैंने केक बनाया वो बहुत ही यम्मी था, लेकिन नीचे से ड्राई था। तो मैंने थोड़ा सा इसमें चेंज लाया कि जो सारे इंग्रेडिएंट्स हैं उनको मैंने बस ब्लेंडर में अच्छे से ब्लेंड कर लिया,
और फिर उसको मैंने अलग-अलग 3 कप्स में बेक किया। मैं देखना चाह रही थी कि अच्छे से ये बहुत ज़्यादा था बड़े कप में, इसलिए अच्छे से बेक नहीं हुआ कि क्या। लेकिन अगर आप ये बच्चों के लिए बनाना चाहते हैं तो अच्छी रेसिपी है, क्योंकि मेरे बेटे को काफ़ी अच्छी लगी ये रेसिपी। उसने जो केक थे तो उसने खा लिए। तो अगर आप माइक्रोवेव में ट्राई करना चाहते हैं तो बेस्ट है। तो क्योंकि एगलेस है, एग की बड़ी स्मेल होती है। तो मन्हा, अबीरा और मुकीत, ये रेसिपी जो है स्पेशली आपके लिए है, 1 मिनट माइक्रोवेव बेकिंग। तो ज़रूर मन्हा की ममा, आप ज़रूर उसके लिए बनाइए और ज़रूर ट्राई करें। और लेकिन जो माइक्रोवेव ओवन का केक होता है वो थोड़ा सा मॉइस्ट होता है, और जो इलेक्ट्रिक ओवन होता है उसकी बेकिंग ज़ाहिर है वो ड्राई सी और सही से फूली हुई उस तरह की होती है। तो जी, आज आई होप आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो प्लीज लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन क्लिक करें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, मजे करते रहें। जी बस दुआओं में याद रखें। बच्चे अपने प्ले हाउस में बैठे हुए थे क्योंकि बिजली नहीं थी, लाइट गई हुई थी, तो बस बच्चों ने कहा हम अपने प्ले हाउस में बैठते हैं और बैठ के खेलते हैं। तो जी बस आप लोग भी इंजॉय करें और दुआओं में याद रखें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। आपको मत भूलना।